दोस्तों ये लड़का रोड के बीच में हर दिन कमाल कमाल की पेंटिंग को इतने रियलिस्टिक तरीके से बनाकर तैयार कर देता है जिसे देखकर इसके सारे दोस्त हैरान रह जाते हैं। लेकिन दोस्तों आज इस लड़की की गर्लफ्रेंड अपने घर में अपने दोस्तों के साथ पार्टी कर रही होती है और इसी बात का फायदा उठाकर ये लड़का उसके घर के बाहर अपनी स्किल का यूज करते हुए जले हुए लकड़ी के टुकड़े को लेकर अपनी गर्लफ्रेंड को डराने के लिए उसके घर के बाहर कुछ ही देर में एक रियलिस्टिक गड्ढे को बनाकर तैयार कर देता है जिसे देखकर तो ऐसा लग रहा है कि ये गड्ढा सचमुच का है। उसके बाद ये लड़का जल्दी से जाकर पास वाले घर में छिप जाता है और अपनी गर्लफ्रेंड के बाहर आने का वेट करता है। थोड़ी देर वेट करने के बाद जैसे उसकी गर्लफ्रेंड बाहर आती है फिर जो उस लड़की के साथ हुआ उसे देखने से पहले अगर आप लोग सच्चे दिल से 99 को प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में भारत माता की जय जरूर लिखिए। फिर अचानक जैसे ये लड़की अपने घर से बाहर जाने वाली होती है तो उसके हाथ से फोन छूटकर टूट